देखो एमसी तो साढ़े शहर के मतलब कहना नहीं मैंने चाहिए इन्हों को तो एक पुली नहीं बनती एक पुली बनाते अपनी अपनी सब्जी मंडी बनी देखते पुली तीन महीने च तीन बार पुत्र के जेडे एमसी आ हुण इन्हां बारे की कहिए कि इन्हां दा जे रब ही रखा कि जिहड़ी इह फुली आ इह उहनूं नहीं बनवा सकदे कोशिश तां इह काफ़ी करदे पए आ पर उह दो तीन बारी बनाउण दे बावजूद भी देखो टुट गई आ इहदे विच नलायकी इहदे हुण किहदी इहनां दी कही जा सकदी जां ठेकेदार दी कही जा सकदी कहिंदे सी माइनिंग रुक जाएगी माइनिंग उहदे तों ज़्यादा उहदा कम वधिया आ जिहड़ी रेता दी ट्राली अगे 2000 दी मिली उह 10-15-20 हज़ार रुपए दी मिली सर देखो असीं बन्नां तों की लवांगे पक्के करके जे फ्लड आ जांदा साडियां जमीनां रुढ़ जांदियां साडे घर रुढ़ जांदे असीं बन्नां तों की लवांगे सानूं तां अपने जमीनां नाल अपने घरां नाल अपनी रोजी रोटी नाल साडे बच्चियां दा भविख साडियां जमीनां नाल जुड़िया अगर इत्थों बन्न रुढ़ जांदा साडियां जमीनां तबाह हो जांदियां असीं इन्हां बन्नां तों इन्हां जीटी रोडां तों की लवांगे जिन्ने भी दर्शक NNR न्यूज़ दे नाल जुड़े हो सारयां दा बहुत बहुत स्वागत भारतीय जनता पार्टी दे लीडर ਅਤੇ ਨਕੋਦਰ ਦੇ ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਦੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਜੇ ਵਰਮਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਹਾਂ ਸਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਲਗਾਉਣ 'ਤੇ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਔਰ ਵਧਾਈਆਂ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ NNR ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਦੀਪ ਜੀ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਦਰਸ਼ਕ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ ਸਰ ਨਕੋਦਰ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਮਸਲੇ ਸੀ ਕਿ ਸੜਕਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸੜਕ ਹੁਣ ਬਣਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ ਬੀਬੀ ਇੰਦਰਜੀਤ ਕੌਰ ਮਾਨ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 11:30 ਵਜੇ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੋ ਨਕੋਦਰ ਦੇ MC ਆ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤੱਕ ਪੁਲੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਈ ਸਬਜ਼ੀ ਮੰਡੀ 'ਚ ਪੁਲੀ ਸੀ ਤਕਰੀਬਨ 2-3 ਵਾਰ ਟੁੱਟ ਗਈ ਆ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀ ਕਰਨਗੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਦੇਖੋ ਨਕੋਦਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ MC ਆ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹੀਏ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੇ ਰੱਬ ਹੀ ਰੱਖਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪੁਲੀ ਆ ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਣਵਾ ਸਕਦੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਇਹ ਕਾਫ਼ੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਪਰ ਉਹ 2-3 ਵਾਰੀ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਦੇਖੋ ਟੁੱਟ ਗਈ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਲਾਇਕੀ ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਕਿਹਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਜਾਂ ਠੇਕੇਦਾਰ ਦੀ ਕਹੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਉਹਦਾ ਰੁਕਵਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਲਈ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਰੁਕਵਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲੀ ਬਣਾਈ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰੋਪਰ ਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਸੋਚ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਰ ਨਕੋਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ MC ਆ ਕਾਫੀ 5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬਦਲਦੇ ਆ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਅਜੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਹਰਦੀਪ ਜੀ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕੰਮ ਨਕੋਦਰ ਦੇ ਕੋਈ ਵਿਕਾਸ ਦਾ ਦਿਸਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਨਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹੁਣ ਦਿਸਿਆ ਕੋਈ ਜੋ ਵੀ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਦਾ ਮਸਲਾ ਆ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਸੜਕਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦਾ ਮਸਲਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਖੜ੍ਹਾ ਆ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਸਿਆ ਤਾਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੂਰ ਨਾ ਜਾਈਏ ਆਪਾਂ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਅੱਜ ਤੋਂ 10-12-15 ਦਿਨ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਸੜਕ ਪੱਟੀ ਹੋਈ ਆ ਉਹਦੀ ਦੇਖ ਲਓ ਨਹਿਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਸੜਕ ਤਾਂ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਬੁਰੇ ਹਾਲਾਤ ਆ ਉਹਦੇ ਉਹਦੇ ਫੰਡ ਵੀ ਰੋਕੇ ਆ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੋਂ ਐਡਾ ਕੁ ਬੁਰਾ ਹਾਲਾਤ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਆ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਂਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਹਰੋਂ ਬੱਸਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਆਉਂਦੀ ਆ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਪਹਾੜ ਖੜ੍ਹੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਆ ਉੱਥੇ ਲੰਘਣਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਦੁਸ਼ਵਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੇ ਪਾਈਪ ਜਿਹੜੀ ਲੀਕ ਕਰ ਗਈ ਆ ਕਿ ਉਹ ਪਾਈਪ ਦਾ ਜੁਆਇੰਟ ਵੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਦੇ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕੰਮ ਕਰੂਗਾ ਤਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਤਰੱਕੀ ਕਰੂਗਾ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਕੰਮ ਲਟਕਿਆ ਇਹ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਉਸੇ ਨੂੰ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹੀ ਕਹਾਵਤ ਹੋ ਗਈ ਹਰਦੀਪ ਜੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਖੂਹ ਪੱਟ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰ ਦੇਣਾ ਸਰ ਦੇਖੋ ਨਕੋਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫ਼ੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਤੇ ਸੜਕਾਂ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਦੋਂ ਮਿੱਟੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਸੜਕ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਨਕੋਦਰ ਸ਼ਹਿਰ ਲਗਾਤਾਰ ਨੀਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਕੰਮ ਜੇ ਕਰੂਗਾ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾਗਾ ਹਰਦੀਪ ਜੀ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਕਹਾਵਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਸ 'ਚ ਸਾਰੇ ਰਲੇ ਪਏ ਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਸ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮਿਲੀ ਭੁਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹੀ ਟਾਈਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਪਟਾਈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹੀ ਨਵੀਆਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪੈਸਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਲਈ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਘਪਲੇਬਾਜ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉੱਚ ਪੱਧਰੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ
कि वह पैसा उही टाइलों बार बार उखाड़ के उन्होंने नवा लग रहा। शहर के बस स्टैंड का हालात देख लो, वह बद तो बदतर है। अज तक किसी भी सरकार ने किसी भी कमेटी ने वो बस स्टैंड वाल ध्यान नहीं दिता। सिर्फ तो सिर्फ मेरे वीर जड़े आ वो बस स्टैंड जा वो जगह पर जाके एक दौरा कर फोटो खिचा के जिड़िया लोगों दिखा देंगे आ असी इतने आए थी। मित्रों वो डिवेलपमेंट होएगी कदों, वो बस स्टैंड कदों बनेगा? लोग तो वो उड़ीकते पे आ कि तुसी सिर्फ लारे तो लारे जड़े आ शहर निवासियों दे रहे हैं, ये बहुत ही माड़ी गल है। देखो सर, बस स्टैंड की तुम गल की, बस स्टैंड के बाहरले पास एक बड़ा सारा बोर्ड लग्या कि खतरे तो खाली नहीं, अंदर ना बैठो, बिल्डिंग की हालत खस्ता। लोग फिर भी बैठते आ, कह सकते कि मजबूरी आ, पर दूजे पास अंदर जो अंदर जो दुकाना लगे हैं उन्होंने तो भी पैसा वसूलिया जाता नगर कौंसल वालों। देखो पैसा इकट्ठा करने तो लगे हुए हैं, वो डिवेलपमेंट वाले किसी का ध्यान नहीं है, ना शहर की डिवेलपमेंट वाला, चाहे वह रेहड़ी मार्केट लै लो, उत्थे गंद के जड़े आ एडे ढेर लगे पे आ, वो मूहरे डंप चुका के पिछे कराता, वो नक् ना ला के तो बुल ना लाने वाला काम किया गया है। उत्थे बच्चों के खाण पीन लोगों के खाण पीन जड़िया रेहड़ियाँ लगदियाँ, सारिया मक्खियाँ जड़िया गंदिया मक्खियाँ गंदगी है जी, वह सारी वह फूड के उत्ते आके बैठती आ। तो तुसी देखो कि वो शहर का असी किदा विकास हो सकता कि जेडे सारे जने आपस दे विच रल के जड़े आ वो कपलेबाजी दे विच सिर्फ तो सिर्फ एक बयानबाजी दे विच दे के हर कोई अपने आप नू अगे हाईलाइट करना चाहता पर काम कोई नहीं करना चाहता। देखो सर, भारतीय जनता पार्टी ने तुहाडे मोढ़िआं ते इक वड्डी जिम्मेवारी लाई है, सेंटर दे विच तुहाडी सरकार आ, तुसी इहनूं कोदर लई हुण की करोगे? मैं हरदीप जी इत्थे तुहानूं दसणा चाहुंदा आ कि जिहड़ी भारतीय जनता पार्टी ने जिम्मेवारी दित्ती है मैं बहुत धन्नवाद करदा, ते असी अपनी तनदेही ना लोगों के जावे, क्योंकि मैं तुहानूं इहदे विच हुण छोटी छोटी एक उदाहरण दसना ही चाहना आ कि एक तुहाडे सामने स्वच्छ भारत की जिहड़ी आई आ, स्वच्छ भारत जिहड़ी आ केंद्र सरकार की पॉलिसी आ कि स्वच्छ भारत उहदे ते लखां रुपये जिहड़े आ कमेटी नगर निगम नूं आ रहे आ, तां आए भी आ, पर उहदे जिहड़े उह पैसिआं दा कपला चाहे उह तुसीं लगा लो जिहड़े वाशरूम आ उह बना के बंद किए हुए आ, अब्बल तां बने नहीं सी जे बने बना के उहनां नूं बंद किया, ठीक है जी। उस तों बाद केंद्र सरकार दीआं जिहड़ियां पॉलिसीआं आ वो राशन जिहड़ा पिछले करोना काल तो अज तक जिहड़ा आ वो जरूरतमंद परिवारां नूं दिता जा रहा। उज्वला योजना लै लो जी, लोगों उज्वला योजना के नाम से जोड़े गैस सिलेंडर आ जरूरतमंद परिवारों को दिते जा रहे, उहदी जिहड़ा सिरा आ वह साडे जिहड़े मौजूदा सरकार पंजाब दीआं वो अपने सिर बन रही, चाहे उहदे लै लो जिहड़े लोगों के गरीब और जरूरतमंद परिवारों के बालिया वाली छत्तां, उहदा जिहड़ा सारे का सारा पैसा वह केंद्र सरकार वल्लों आ रहा। किसान निधि योजना जिहड़ी आ किसानां नूं 6-6 हज़ार रुपया जिहड़ा साल का वो जिहड़ा आ रहा हैगा जी उन्हां दे खाते। फिर बीमा योजना, अंशमान योजना, ये सारियां केंद्र सरकार दीआं योजनावां जिहड़ियां केंद्र सरकार दे रही आ, असी इहनां नूं लोकां तक घर घर पहुँचावांगे कि लोकां नूं पता लग सके, लोकां नूं नाल जोड़न की कोशिश करांगे कि ये जिहड़ी सारी पॉलिसियां ये केंद्र सरकार लैके आ रही, चाहे वह सेहत सेवावां होण चाहे कुछ हो। बाकी तुसी क्या कि 3 महीने दे आम आदमी पार्टी दे जिहड़े विकास कारज आ लोगों जिहड़ा आ 3 महीने च लोगों को पता लग गया कि सानू ठग लिया है सरकार ने, औरतों के नाल एक वादा होया सी 1000 रुपये का वो अज तक वो लारा पाए, वो हुण उन्हां दे खजाना मंत्री जी ने कहा कि जदों साढ़े को बजट बनेगा असी उदों देवांगे। तो पहला तुसी कह रहे थे कि सानू तुसी सरकार दो, असी 24 घंटे जे 100 घंटे के 38 घंटे असी साढ़े को सारे खजाने भरन दे तरीके आ वह केजरीवाल जी ने सानू देते आ, तो हुण वह कित्थे गए? आ शराब की पॉलिसी लेके आए, वो शराब मैं तो कहना लोगों को लोग हैं चीका मारते पे आ, बुरे हालात हो गए ठेकेदारों के लोगों के। हाँ देखो सर, जिदा कि पंजाब की गल करिए तो कांग्रेस भी आई, अकाली दल भी आया, तो आम आदमी पार्टी कहती है कि 70-75 साल तुम उन्होंने जरिया, तो कहते साढ़े सानू सिर्फ 3 महीने होया,
आने वाले जो साल सा होर रेडी कर लो विकास करा। बिल्कुल, लोगों ने तुम 5 साल का समा दिता है, लोग आने वाले थोड़े दिन की कहते लोग 5 साल ताे इंतजार के बैठे आ, पर तुसी शुरुआती झटकों के बीबिया का भैणों का 1000 रुपया जोड़ा आ वो मुकर गए हैं। उस तो बाद जोड़ा तुम बिजली का लोगों के नाल वादा किया 300 यूनिट महीने का उत्ते कंडीशन लगाती 1 किलो वाट वाले, तुसी तो लोगों के नाल आते जोड़े आ लोगों के नाल सिर्फ तो सिर्फ जुमले वाले वादे किए थे जोड़े वो पूरे नहीं हो सकते पे। तुसी कहिंदे सी माइनिंग रुक जाएगी, माइनिंग उहदे तो ज़्यादा उहदा काम वधिया आ, जिहड़ी रेता की ट्राली अगे 2000 की मिली वह 10-15-20 हज़ार रुपए की मिल रही है। सर तुसी हलका इंचार्ज नकोदरत नूं लाया गया, तुसी केंद्र सरकार कोलों कोई नकोदर दे डिवेलपमेंट लई कोई फंड की मांग कर लो, शायद कोई फर्क ही पै जाए। बिल्कुल जी, असी जिहड़े आ केंद्र सरकार दे देखो इन्नियां पॉलिसियां बताऊं इहदियां होर बहुत ज़्यादा पॉलिसियां जिहड़ियां आ, असी पॉलिसियां दे विच जिहड़े लोकी आ उहनां नूं फायदा जिहड़ा लाभ दिवाउण दी पूरी पूरी कोशिश करांगे कि जिहड़ा हर घर जरूरतमंद परिवार आ जिथे भी है, चाहे वह रुजगार का मसला होवे चाहे वह किसी चीज़ का मसला होवे, असी हर लोगों तक पहुँच करके उन्हां तक ये चीज़ां उन्हां तक पहुँचाउण दी कोशिश करांगे। सर बहुत बहुत धन्यवाद जी, सत श्री अकाल जी, जय श्री राम, बहुत बहुत धन्यवाद जी तुहाडा। बिल्कुल जी, इह सन अजय वर्मा जी जिन्हां नूं नकोदर का हलका इंचार्ज लगाया गया है। नकोदर की सड़क पर भी आपां गल कीती है, जिस तरह जो हलका विधायक नकोदर दे ने उन्होंने कहा कि जो नकोदर नगर कौंसल जो MC आ एक पुल नूं नहीं बना सकते, पर इस तरह फिर भी काम कर रहे हैं। वह पुल तकरीबन 3 बार टुटी है और अजे भी वो टुटी हुई है, उत्थे अजे भी बननी वो शुरू नहीं हुई। ये साड़ी जो इंटरव्यू है तुहानूं किस तरह की लगी, अपनी कीमती कमेंट करके दसो, और जे जेकर तुसीं कोई सुझाव भी देना चाहते हो तो कमेंटा दे विच तुसीं लिख सकते हो। कैमरामैन मनजीत दिन हरदीप, NNR News नकोदर।